तो गुड मॉर्निंग गाइस, अभी टाइम हो चुका है और सुबह के बज चुके हैं 10। तो अभी हम लोग निकल आए थे। आगे हम लोगों को जाना है कैची धाम। तो भूख भी लगाई थी बहुत ज़्यादा, तो हम लोग रुके हैं अभी और चाय वगैरह पियेंगे, मैगी खाएंगे यहाँ पे। और मैं आपको बाइक दिखा देता हूँ। जगह देखो पहले आप, पीछे बादल देख रहे हो कितने मस्त लग रहे हैं बादल। और ये खड़ी अपनी बाइक, ये रही शॉप। यहाँ से हम लोग पियेंगे चाय और खाएंगे मैगी। तो आज हम लोग खाने वाले हैं पहाड़ों वाली मैगी। आपने खाई कभी? हम तो भाई खाने जा रहे हैं पहाड़ों वाली मैगी। बाकी हमारी बाइकें भी देखो मज़े ले रही हैं, पहाड़ों में घूम रही है। ये हमारी शहजादी खड़ी है, ये भी घूम रही है पहाड़ों में आज।